हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल वाई टिकेटिव। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ TG113 ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में। तो चलिए देरी ना करते हुए जल्दी से शुरू करते हैं। देखिए, ये है हमारा ब्लूटूथ स्पीकर TG113। ये बहुत सारे कलर में अवेलेबल है। मेरा ये जो है ब्लू कलर का है, तो जल्दी से इसे अनबॉक्सिंग करते हैं। खुल जा, तो हम खोल के देखते हैं क्या है इसके अंदर। और हमारा ब्लूटूथ स्पीकर निकला और एक USB है जो किसी काम का भी नहीं है। आपको इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी USB की, आपको ब्लूटूथ में ही कनेक्शन मिलेगा। और एक यूज़र मैनुअल है, आपको ये भाषा समझ नहीं आएगा। ओ, इधर इंग्लिश में भी है। तो हम इसे रख देते हैं और कर देते हैं साइड में। इसे कवर हटा देते हैं। तो देखिए, हमारा ब्लूटूथ स्पीकर निकल गया है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो मैं इसका एक साउंड क्वालिटी आपको सुना के बताता हूँ कि कैसा है। मैं खुद इसे सुन रहा हूँ और बेस भी बहुत अच्छा है। वीडियो में प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और थैंक्स फॉर वॉचिंग। Connected.